तो गाइस निकल गए हैं अब हम, निकल गए हैं अब। अरे भाई होटल ले रहे थे, देखे हॉर्न मारा एकदम से ऐसे, निकल गए हैं अब यहाँ से। अब सीधा मिलेंगे दिल्ली के अंदर। इतना लोग आते हैं क्या मंडे को आ रहे हैं यहाँ पर? मुझे पता नहीं था भाई मंडे को इतना क्राउड था। अपन मंडे को आते रहे, हम कब आए थे? हम थर्सडे को आए थे। अच्छा यार, ये वीकेंड पे क्या आना चाहिए अभी ना, शायद अभी मंडे ट्यूजडे वीकडेज पे ही जो है ऋषिकेश में थोड़ा वो रहता है, कम क्राउड और क्वालिटी वाला क्राउड है। ऐसा है क्या? जॉब के साथ तो कौन क्या ही करे। अब भाई मैं नेक्स्ट जाऊँगा मसूरी या मनाली, तो नहीं जा रहा हूँ बाइक से, कसौल जा सकते हैं भाई अपना। देखो भाई टंकी हमने करा लिया फुल। ये रहा अपना स्पाइडरमैन। 249 मोर किलोमीटर्स गो। नेक्स्ट स्टॉप इज आवर ब्रेकफास्ट। सोया, मैंने सनशेड लगा लिया है। तो भाई तो फाइनली नेपाली फार्म आ जाऊँगा। ये नेपाली फार्म यहाँ पर बस का वेट करते हैं हमेशा। भाई हमने तो एक बार वेट किया था बस का 6 घंटे लग गए थे अराउंड ना, तो बड़ी दिक्कत की बात थी वो। यहाँ आ गए। बालों की क्या हो गया? ये क्या लग रहा है बालों पे? धोने ही पड़ेंगे दिल्ली जाके अपना। बहुत हार्ड वाटर से धो लिया मैंने बाल, एयरलाइन ही उड़ गई पूरी। हाँ तो मैं रुक गया था यहाँ पर बरिस्ता में, बिकॉज मेरे को ऑफिस से कॉल आया था। अभी 2 बजे कॉल है, वो कॉल लेनी है। यहीं पर शांति है, कोई है नहीं, यहीं से ले लूँगा मैं। अपना बढ़िया लैपटॉप सेटअप है, चार्जिंग पॉइंट भी है बस। और कॉफ़ी लिया है मैंने क्योंकि भाई नींद आ रही थी मेरे को बाइक राइड करते हुए। अभी इतनी नींद क्या आ रही है, कल रात तो मैं अच्छे से सोया था। मतलब इतना मैं सोया नहीं ऋषिकेश में किसी रात में जितना कल सोया था ना। कल रात को अच्छे से नींद ली थी, पता नहीं 2-2:30 बजे सोया था और फिर उठ गया था 10 बजे, 9 बजे 10 बजे यूँ कुछ उठा था। तो 7 घंटे की नींद मतलब ली थी मुश्किल से। मतलब और दिन तो मैं 2-3 4-4 घंटे की नींद ले रहा था बस, और नींद ही नहीं आ रही थी। नींद आने लग गई, चलो अब सही है। और अभी ट्रैवल किया है, बाइक वहाँ खड़ी है हमारी, इसे दिखाता हूँ। वही है बाइक, लगेज लगा हुआ है सामने ही, तो सामने ही देखिए, जूम आउट कर देता हूँ तो लगेज सामने ही है, इसलिए मैं यहाँ बैठ गया। कुछ होगा भी नहीं है। बाइक बड़ी अच्छी लग रही है। बाइक बहुत गंदी हो चुकी है, मुझे धुलवानी पड़ेगी अभी, लेकिन बहुत मतलब अभी तो साफ ही लग रही है, बढ़िया दिखती है यार, मज़ा आता है ऐसे देख के। ये रहे ग्लव्स, मेरा बैग, ये रहा मेन बैग जिसमें लैपटॉप है, और वो रख सकते तो वहाँ पड़ा हुआ है। ये रहा अपना हेलमेट जिसे चेंज करना है हमें, तो GoPro भी लगा हुआ है इस पर। देखता कुछ ब्लॉग बनेगा तो डाल दूँगा मैं आगे। और अभी तो ये मैं कॉफ़ी पी रहा हूँ मीटिंग लेने के लिए, इसके बाद मैं खाना खाऊँगा, देखते हैं लापिनो से खाना है, कहाँ से खाना है। 2 प्लेट्स are there in 99। भाव से ब्लैटर देखता हूँ मैं, कुछ मिल जाए तो यार। ये मंगाया था बरिस्ता फ्रैपे, यहाँ पर इनका सिग्नेचर है ये वाला ड्रिंक। एंड ये मेरा लैपटॉप है जिससे अभी मेरे को मीटिंग लेनी है। ये रहा, वो टेस्ट करके बताता हूँ मैं तुम्हें कहाँ रखा है। बढ़िया है कॉफ़ी का हिट जो है ना, पूरी नींद उड़ जाएगी इससे, और फिर आराम से अपने कैफीन रश के साथ बाइक चलाएंगे। धीरे धीरे बढ़ाते रहो।
अच्छा क्लास अच्छा भाई। वही सब एयरफोन डाल देते अपना। ट्रैफिक में हो पूरी दुनिया पार करके आ जाओ, लेकिन डर तो अपने ये लगता है कि चोरी हो जाएगी। ये तो बोल रहे हैं ना कठपुतली के धागे तुमको दूर गाइस फाइनली घर पहुंच गए। चलो ये चार्ज पे लगा लिया था मैंने, यहाँ टाइप सी चार्जर है अपने गोरिल्ला में। लेट्स सी, गैराज में तो कुत्ते ही सो रहे होंगे वैसे, और क्या कुत्ते नहीं सो रहे। ओह अब इसे धोएंगे, बाइक को धोएंगे भाई, धुलवाएंगे, पूरी क्लीनिंग करवाएंगे, पूरा डीप क्लीनिंग करवाएंगे। और कुछ तो सामान नहीं है ना मेरा, बस यही सब था। बंजी कॉर्ड निकाल लेते हैं और क्या, और बैग लेके चलते हैं।